पुराने बलगम को भी नरम करके आसानी से खारिज कर देता है, चाहे ये बलगम सीने में हो, दिमाग में हो या नाक की नालियों, चेहरे की हड्डियों में कहीं भी छुपी हो। इस कैवे के इस्तेमाल से आसानी से खारिज हो जाती है। इस वीडियो में बात करेंगे एक ऐसी हर्बल टी के मतलब जो खांसी, दमा, नज़ला, ज़ुकाम या फ्लू की वजह से जो आपके दिमाग में, चेहरे की हड्डियों में, नाक में या फेफड़ों में या गले में कहीं भी रेशा अटक जाता है जो निकलता नहीं और आपको तंग करता है, सांस लेने में दुश्वारी होती है, सर में दर्द, आंखों के पीछे भारीपन रहता है, बार बार खांसी उठती है। इन तमाम तकलीफ को दूर करने के लिए आप ये अगर इस्तेमाल करेंगे कहवा तो इंशाल्लाह फौरी तौर पर आपको आराम महसूस होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। इस जो हर्बल टी है इसके अंदर 3 चीज़ें इस्तेमाल की जाएंगी। सबसे पहले इसमें अस्तोखदूस जिसे लेवेंडर भी कहते हैं, उसके फूल जो हैं वो इस्तेमाल होते हैं। इनका काम जो सबसे बेहतरीन है वो ये है कि ये दिमाग और सीने को साफ़ करता है और दिमाग के मुख्तलिफ़ हिस्सों में जहाँ भी रेशा रुका होता है, जमा हुआ बलगम होता है, ये उसको तहलील करके पिघला के खारिज कर देता है। दूसरे नंबर पर जो अज्जा है उसको मलट्ठी कहते हैं। ये मलट्ठी है, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये गले को नरम करती है, गले की सोजिश को उतारती है, खांसी कम करती है और सांस की नालियों को सुकून देती है और रुकी हुई बलगम को निकालने में मदद करती है। तीसरे नंबर पर जो चीज़ है वो है अदरक। आप ये खुश्क हालत में अगर हो, जिसे सौंठ कहते हैं, वो भी इस्तेमाल की जा सकती है, या अगर आपके पास ताज़ा है तो वो भी आप ले सकते हैं। ये तकरीबन 1 इंच तक का टुकड़ा आप लें, इसको छोटा छोटा करके कैवे में इस्तेमाल किया जाएगा। इसका जो बेशुमार जिस्म के अंदर इसके काम है, लेकिन जो यहाँ पे इसका ये क्या करती है जी, ये रेशे को पिघलाती है, सांस की राह खोलती है और जो फेफड़ों के अंदर छोटी बारीक नालियाँ होती हैं जहाँ पे रेशा चिपका होता है, वहाँ से खारिज करने में, उसे पिघला कर रेशे को खारिज करने में मदद देती है और सांस को आसानी से लाने में मदद करती है। इसके अलावा ये गैस और मैदे को ताकत देती है, गैस खारिज करती है और आपका हाजमा भी दुरुस्त करती है। जब ये तीनों चीज़ें आप एक साथ लेंगे तो रुका हुआ रेशा खारिज हो जाएगा, खांसी और सीने की जकड़न दूर हो जाएगी, दमा, ब्रोंकाइटिस के मरीजों को ये बेहतरीन रहती है, उनको सुकून देती है। और रेशा जिस्म के किसी भी हिस्से में रुका हो, जैसे दिमाग में, फेफड़ों में, चेहरे की या नाक की हड्डियों में, तो ये हर जगह से रेशे को पिघलाकर खारिज करने की सलाहियत रखता है ये कहवा। तो चलिए इसका जो बनाने का खास तरीका है वो जान लेते हैं जी। इसके अंदर अस्तुखदूस 1 चाय का चम्मच इसके मिकदार के बराबर आपने इसके ये फूल लेने हैं और मलट्ठी का 1 इंच का टुकड़ा आप ले सकते हैं और जो अदरक है वो भी आप तकरीबन 1 इंच तक या 2-3 काशें इसकी छोटी वो आप डाल के इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अंदर आप 3 कप पानी डालेंगे, उसको पकने देंगे। जब 1 कप रह जाएगा उसको छान लें। छानने के बाद उसके अंदर आप शहद डालें या गुड़ या शक्कर शामिल कर सकते हैं। आपका कहवा तैयार है। आप इसको नीम गर्म 1 कप सुबह और 1 कप शाम बना के इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको पुराना मसला है तो आप इसको मुसलसल 7 दिन इस्तेमाल करेंगे। इसके साथ एक बात याद रखें कि शुगर के मरीज़ मिल्टी की मिकदार कम इस्तेमाल करेंगे और उसके साथ साथ इसके अंदर कुछ मीठा नहीं डालेंगे जैसे गुड़ वगैरह, और हामला ख़वातीन और दूध पिलाने वाली ख़वातीन बगैर मशवरे के इस्तेमाल ना करें। और दूसरी बात यह कि ज़्यादा इस्तेमाल से बाज़ लोगों को खुश्की या बेचैनी हो जाया करती है, तो अगर उनकी तबीयत ऐसी है, हर चीज़ से एलर्जी हो जाती है, तो वो एहतियात करेंगे। मज़ीद ऐसी मफीद और आज़मुदा नुस्खे जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुँचाएँ। दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको बार बार खांसी, सीने में जकड़न या रुका हुआ रेशा तंग करता है तो आज मैं आपको एक ऐसा कहवा यानी हर्बल टी बताने जा रहा हूं जो पुराने बलगम को भी नरम करके आसानी से खारिज कर देता है, चाहे ये बलगम सीने में हो, दिमाग में हो या नाक की नालियों, चेहरे की हड्डियों में कहीं भी छुपी हो। इस कहवे के इस्तेमाल से आसानी से खारिज हो जाती है।